इधर मैकेनिक की दुकान है हमारे बड़े भाई की, तो काम चल रहा है वो गाड़ी क्या है देखो इन्हों काम कर रहे हो स्क्रू है देखो गाड़ी देख रहे आप और ऐसा है देखो जी हमारे बड़े पापा है तो क्या है अपन सुबह से मेहनत करके थक गए देखो हाथ आने देखो पूरी गाड़ी मैकेनिक की दुकान में बैठे हुए थे अपन आज पूरी हालत थक गए अपनी अब बैठे हुए एकदम वाला भाई लोग से तो बात कर लेंगे भाई क्या हाल चाल है भाई लोग का और भैया भैया लौट है भैया मैकेनिक सब बैठे हुए हमारे आज उनकी ड्रेसिंग डाल ले गए अपन भी आज दिख रहा है फिर उनकी ड्रेसिंग है अपने पास ठीक है पूरा काम कर करके जब उसकी पॉलिश चल रही थी तो कुछ कम पड़ गया तो क्या है रुक गए हम लोग अब उन्हें आते ही काम चालू करेंगे हम क्या मैकेनिक साहब चले गए दिख रहे जा रहे उन्होंने आपने बैठा हो बोल के चले गए क्या करी बड़े भाई अब सुनना पड़ता अपने को समझ भैया के सामने दुकान है डिकाशन क्यों आए डिकाशन पीने आए हुए अपन भैया वाला पैनल ला लिए सामने अब भैया गाड़ी का काम चलने वाला है देखो बड़ी बड़ा तरीके से हम बाहर गए भाई फ़ोन मारे इनको आप मारे गए अभी अपन जो डिकाशन पिए ना उनके भैया एक कारखाने के सामने मदर पॉइंट बाइक पॉइंट बोल के उसके सामने अली कैफ़े बोल के होटल की डिकाशन था बड़ा अपनी लंगर उसकी डिकाशन की सेम वैसी लंगर उसकी डिकाशन की जाग रही थी सेम वैसी है मालूम क्या है लोग अपन ये सील ओपिंग कर रहे थे ये कैसा रहता बतलाता हूँ आपको फुल जा सिम ये खुल गया ठीक है गाड़ी की पॉलिशिंग का है ये दिख रहा है तो मैकेनिक सब गए हुए फिर इसको अपन गए इसको लगा के करके तो बड़े तरीके से काम चालू हो जाता है इसका काम चालू हो गया देखो मैकेनिक सब चालू कर दिए काम ठीक है भाई की गाड़ी का है काम चल रहा है देखो क्या है गाड़ी की रबिंग हो गई हो तो गाड़ी चले गई हो अपन क्या खाली ठाए अब हाथ धो लेंगे निकलने की प्लानिंग करना हमारे अजहर भी आने वाले वहाँ से तो अच्छा है निकल जाने का रहता ठीक है हालत की बेहालत हो गई अपनी तो क्या है अपन हाथा धो लिए तो हाथा अच्छे अपने हाथ धो लिए सीधा क्या है शटर डालना है निकलना है गए फिर और एक बार फिर गए इसकी वेटिंग में क्या है अपन निकल गए जल्दी में फुर्ती में था थोड़ा क्या है यहाँ पे गली में थोड़ा काम है वो काम कर लेके निकलने का रहता अपने को फिर बाबा से ही मिलना है तो क्या अपन फाइनल घर के पहुँच गए ऐसा ब्लॉग लगा बोलो लाइक करो शेयर करो सब्सक्राइब करो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करो